अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक है। तो दोस्तों, ये कैनन वॉशिंग मशीन है, ड्रायर और स्पिनर, और ये मॉडल नंबर है कैनन वॉशिंग मशीन है। इसका गियर बॉक्स का मसला है और दूसरा जो है ड्रायर मोटर का। इसका गियर बॉक्स कैसे खोले घर में। इसका ये नट है, दोस्तों ये खुल जाए। दोस्तों ये नटे खोलना है, इसका गियर बॉक्स बाहर निकलना है। ये गियर बॉक्स है दोस्तों, ये 4 नट। इसको हेलो दोस्तों, ये निकल गया सारा लीकेज किया हुआ पानी किया हुआ दोस्तों। तो समझ बांध देना है। दोस्तों इसमें तो ये गियर बॉक्स डल गए, इसका फिटिंग करेंगे। दोस्तों ये बेल्ट डालना है, गियर बॉक्स नया डाल दिया। लगाना है। दोस्तों ये गियर बॉक्स चेंज किया और ये वॉशिंग मशीन कैनोट कंपनी का वॉशिंग मशीन है।